गरुड़ पक्षी को बहुत ही रहस्यमय पक्षी माना जाता है। बहुत सटीक जानकारी ये है कि गरुड़ जी को देवता माना गया है। ये भी कहा जाता है कि देवता पलके नहीं झपकाते और आज आप ये साक्षात देख भी लीजिए। गरुड़ पक्षी की खासियत ये है कि गरुड़ पक्षी अपनी आंखें कभी पलकों से बंद नहीं करता। गरुड़ पक्षी का आंखों को खोलने और बंद करने का एक अनोखा तरीका है। इसका हिंदू, जैन और बौद्ध धर्म ग्रंथों में उल्लेख मिलता है। ये दुर्लभ वीडियो जरूर देखें और कमेंट करें आपको कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए।